तो फ्रेंड्स ये जो देख पा रहे हो होंडा सिटी शाइन है ये, ठीक है, जो कि मेरे पास आया हुआ है फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स इसका क्या हुआ है, तो हो गया कुछ ही दिन हो गया, मतलब 3-4 महीने के ऊपर ही हो गया लगभग, ठीक है। तो इसका इंजन का काम हुआ था फ्रेंड्स, ठीक है, जो कि मेरे पास ही हुआ था इंजन का काम। और ये देख पा रहे हो पैकिंग भी बिल्कुल नया है, चमक रहा है, ठीक है। तो चलिए अब जो बताने वाला हूँ फ्रेंड्स, ये गाड़ी क्या हुआ, तो ये गाड़ी क्या हुआ फ्रेंड्स, धक्का लग चुका है। जो इस जगह पे देख पा रहे हो ये सब धक्का लग चुका है, टूट गया है इस जगह से, और पीछे का काउल भी टूट चुका है, जो कि ये साइड से देख पा रहे हो फ्रेंड्स, सारा कुछ ये जो काउल है टूट चुका है फ्रेंड्स। तो इसको भी चेंज करना है, हमको रिप्लेस करना है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स इसमें जो प्रॉब्लम आ रहा है, क्या आ रहा है, तो कस्टमर का कहना है फ्रेंड्स, इसमें जब ये गाड़ी एक्सीडेंट हुआ था, मतलब गिरने के बाद ही ये इंजन से एक साउंड आने लगा है, ठीक है। तो इंजन का कौन सा साउंड है वो हम बताने वाले हैं फ्रेंड्स, ठीक है। बाकी में इंजन को मतलब जो साउंड आया गाड़ी गिरने के बाद आया, उससे पहले भी आया था, वो हम देखने वाले हैं। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं गाड़ी को, उसके बाद साउंड को मैं एक बार सुना देता हूँ। तो फ्रेंड्स जब मैं एक्सीलेटर दे रहा हूँ उस टाइम कोई भी इंजन का साउंड नहीं है, तो जब आइडियल कंडीशन में उसी टाइम आवाज आ रहा है, सुनिए फ्रेंड्स ध्यान से। चलिए फ्रेंड्स सुन लिया जैसे कि, चलिए अब मैं बताता हूँ ये जो साउंड है किस चीज का साउंड है, और खुल के देखते हैं बाकी में वो खराब है कि नहीं। और फ्रेंड्स ये जो आवाज आ रहा है ये गाड़ी गिरने के बाद आवाज नहीं है, ये पहले से आया होगा, ठीक है। गाड़ी गिरने से कोई हमको इंजन से कोई मतलब नहीं है, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए क्या करते हैं, देखते हैं किस चीज का आवाज है। बने रहिए फ्रेंड्स इस वीडियो में। इस वीडियो में अगर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और हो सके तो प्यारा सा लाइक भी दे देना। चलिए आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। टैंक हमने लगाया और लगाने के बाद दोबारा स्टार्ट किया, और जो आवाज है तो काफी आने लगा, तो इसको हम टाइट करेंगे और देखेंगे। तो फ्रेंड्स सुन पा रहे हो साउंड बिल्कुल भी नहीं है, सुन सकते हो फ्रेंड्स। तो साउंड अभी जो था बिल्कुल चला गया, ठीक है। फिर कुछ देर बाद आने लगेगा, देखिए फ्रेंड्स कुछ देर बाद फिर आने लगेगा। हल्का हल्का आ रहा है फ्रेंड्स, ठीक है, सुन पा रहे हो, आएगा। क्योंकि ये जो टेंशन आ रहा है टाइमिंग जनरेटर स्टार्ट, इसको हमको चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि ये जो टाइट होके रखता है वो खराब हो चुका है, ठीक है। इसके अंदर में स्प्रिंग होता है वो खराब हो चुका है, हमको चेंज कर देना पड़ेगा। ये सुन पा रहे हो फ्रेंड्स, कुछ देर में चला के रखता हूँ, उसके बाद फिर देखना दोबारा आ जाएगा। तो फ्रेंड्स फिलहाल नहीं आ रहा, अभी तो सही है, तो हम इसको चेंज ही कर देंगे, ठीक है, दोबारा आवाज नहीं आएगा। चलिए इसको कर देते हैं और नया लगा के, और दोबारा फिर देखते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स सुन पा रहे हो जैसे कि कुछ देर चलने के बाद दोबारा साउंड थोड़ा थोड़ा आ रहा है, सुनिए ध्यान से फ्रेंड्स। ठीक है फ्रेंड्स समझ लगा, थोड़ा बहुत आ रहा है, तो हम इसको चेंज ही कर देंगे। चलिए नया लेके आते हैं, दोबारा इसको इंस्टॉल करते हैं, फिर दोबारा साउंड सुनाते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स जैसे कि सुन लिया आप लोगों ने, इंजन का जो साउंड है जब मैंने टेंशनर को टाइट कर रहा था उस टाइम कितना बढ़िया साउंड हो चुका था, ठीक है। तो मतलब क्या था फ्रेंड्स, इस गाड़ी में आवाज़ काफ़ी ज़्यादा था पर प्रॉब्लम छोटा सा था, ठीक है, ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं था। तो कस्टमर भाई सोचते होंगे कि क्या हो गया मेरी गाड़ी में, तो मैंने इंजन करवाया था तो इतना ज़्यादा आवाज़ आने क्यों लगा है, ठीक है। तो फ्रेंड्स क्या होता है, कुछ बारी तो छोटा छोटा पार्ट जो ऊपर से चेंज किया जाता है उसको मैंने ऊपर से चेंज कर सकता हूँ बाद में भी, ठीक है। अगर ज़्यादा खर्चा हो जाएगा फिर कस्टमर बोलने लगेगा, इस वजह से मैंने क्या किया उस टाइम चेंज नहीं किया था, जो कि ऊपर से चेंज किया जा सकता है। तो फिलहाल मैंने चेंज कर दिया फ्रेंड्स। तो अब साउंड बहुत अच्छी तरीके से साउंड आ चुका है और कस्टमर भी खुश हो गया फ्रेंड्स। तो छोटा सा एक प्रॉब्लम था पर समझने में
मुश्किल होता था, ठीक है, बहुत ही कस्टमर को। तो फ्रेंड्स फिलहाल मैंने चेंज तो कर दिया। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नया टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय। और दोस्तों जाने से पहले इस चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करके जाना फ्रेंड्स। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नया टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।